अगर आप एक कढ़ाई के अंदर सोक्ड राइस पानी डालकर इसे 15 से 20 मिनट तक ढककर पका लेंगे तो आपके खिले खिले राइस बनकर तैयार हैं। फिर मिट्टी की हांडी में घी बटर के साथ डालेंगे जीरा हींग को अच्छी तरह पकाने के बाद कटे हुए प्याज टमाटर हरी मिर्च लहसुन स्प्रिंग अनियन को भी 2 से 3 मिनट तक पका लेंगे। फिर इसके अंदर स्क्रीन पर दिखाए गए मसालों के साथ डालेंगे पानी। 3 से 4 मिनट तक पकाने के बाद और पानी डालकर इसके अंदर कटे हुए आलू और बॉइल्ड चने डालेंगे। मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा देंगे। 15 से 20 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। गार्निश करेंगे कसूरी मेथी और हरे धनिए के साथ। हमारे खिले खिले चावल और आलू चने की सब्जी बनकर तैयार है। आज इसे सर्व करने के लिए मैं यूज कर रहा हूँ मड्डी के स्टूडियो पोट्री हैंडक्राफ्टेड सेरेमिक प्लेट एंड बाउल। प्लेट के अंदर सर्व किया है मैंने चावल प्याज और बाउल के अंदर डाले है मैंने सब्जी। तो देर किस बात की, अपने खाने को बनाइए और भी अट्रैक्टिव। तो कमेंट करें प्रोडक्ट लिंक के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।